तो ये है गाइस हीरो एक्सट्रीम 125R का इंजन साउंड। इसको मैंने आइडियल स्टार्ट करके छोड़ दिया है इको मोड पे फिलहाल। अब इसके अंदर ना इंजन के अंदर से कुछ साउंड यहाँ पे फील हो रहा है। गाड़ी को लिए हुए 3-4 दिन ही हुए हैं। मैंने इसको 28 नवंबर को लिया है और आज है 4 दिसंबर। और इसके अंदर गाइस कैसा आवाज़ है आप सुनो एक बार, मैं आपको सामने जाके सुनाता हूँ। एक किर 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 ऐसा कुछ आपका आवाज़ इसके अंदर सुनाई देगा, जैसे कोई नट हिला हुआ है, कोई नट ढीला हो उसका हिलने का साउंड आ रहा है, ऐसा इसके अंदर आपको साउंड सुनाई देगा। सुनना किर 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 इस टाइप से आवाज़ कर रहा है। तो मुझे लगता है वो इसके टेपेट का नॉइज़ है, टाइमिंग चेन का नॉइज़ है। तो फर्स्ट सर्विस में इसको दिखा लूँगा मैं सोच रहा हूँ, या फिर उससे पहले अगर मौका मिला तो एक बार सर्विस सेंटर जाके पूछ लूँगा और आप लोगों के साथ अपडेट शेयर करूँगा।